तो हेलो गाइस, मैं गिलास लेके पी रहा पानी मिलती हूँ सीखे ना नो थैंक्स मम्मी पसंद some picture after delivery। देखो नाना जी की हमारी परफॉर्मेंस कार वगैरह की देखो, हम सब यहाँ मतलब बहुत इंजॉय कर रहे थे एंड धूप बहुत ज़्यादा। तो कार की डिलीवरी लेने के बाद हम इतने ज़्यादा हैप्पी थे भाई, मतलब होता है यार, सब होते हैं इतने हैप्पी। तो मतलब एंड मेरे मामा जो कोने में आप लोग को दिख रहे होंगे कि कोने में जो उनकी शक्ल पूरी नहीं आ रही, मतलब ये